अरसा सा गुजर गया है बिन देखे तुझे, याद नहीं गलत सुना था कि गलत फहमी ही थी मुझे, कि तेरा चेहरा नूर है तुझे बिन देखे मेरा बसर दूर है, तेरी आवाज में छुपा कुछ तो जरूर है जो तू बन बैठी मेरा सुरूर है। बेशक याद नहीं होगी तुझे, नहीं तो ये तेरी तलखी आज देखनी ना पड़ती मुझे। अहदे वफा करने में तो तू अजल से कमाल था, अहदे वफा मतलब प्यार जिसमें वादे हो और अजल मतलब शुरुआत। अहदे वफा करने में तो तू अजल से कमाल था, तेरी मोहब्बत की बेइंतहाई की मिसाल क्या दूं वो तू बेमिसाल था। पर अब कहां गए तेरे वो जज्बात जो हर वक्त करते थे मेरे दिल से बात, जो मोड़ कर रखते थे मेरे हर अल्फाज, जो किसी दूसरे या तीसरे से नहीं पूछ कर करते थे मुझसे मुलाकात, बल्कि मेरे ही इजाजत के बिना हमेशा शायर की तरह रहते थे साथ। बात अगर तेरे अना का ही होता तो मैं खुद ही बढ़ा देती हाथ, अना मतलब ईगो। बात अगर तेरे अना का होता तो मैं खुद ही बढ़ा देती हाथ, पर ये दूरी अब दिलों में जा चुकी है कोई बेहतरी नहीं करने में शुरू से शुरुआत। पर मैंने भी अब मान लिया कि ना ही मेरा चेहरा नूर, ना ही मेरे बिना तेरा बसर दूर, ना ही मैं तेरा सुरूर, बाकी भी है कुछ तो वो तेरी तलखी जो है बादस्तूर। बादस्तूर मतलब जो कभी बदला ना जा सके। बाकी भी है कुछ तो वो तेरी तलखी जो है बादस्तूर, बस ये बताना मुझे जरूर कि दिल ही कभी नहीं लगाया कि हो अभी मजबूर। ये कि इतनी जल्दी ये बेरुखी कैसे आई, मैं तो तुम्हें भुलाने में हूँ आज तक हारती आई। जबकि तूने तो फिर भी नकाब चढ़ा रखा था और मैंने तो दिल ही बिछा रखा था। पर खैर छोड़, शायद उन बीते गुजरे वक्त की तरह तेरे जज्बात भी वापस ना आए। क्या हुआ मेरी चाहत का ये सिला दिया तूने तो गर, क्या हुआ मेरी चाहत का ये सिला दिया तूने तो गर, तेरी वजह से ही तो है मैंने शाम महफिल में नाम कमाए। कब तक और आखिरकार कितनी मर्तबा नजरअंदाज करेगा, कब तक और आखिरकार कितनी मर्तबा नजरअंदाज करेगा कि फैलेगी मेरी आवाज उस चमकते सूरज की नूर की तरह, सूरज की नूर से बचने के लिए दरवाजों को बंद करेगा, खिड़कियों को लगाएगा, अब क्या उसके अस्तित्व से भी इनकार करेगा।